दो लाइनों से शुरू करता हूँ बेवफा महबबत के लिए ठीक है अब इस गर्म मौसम में तु सर्द हवा की उमीद ना कर अब इस गर्म मौसम में तु सर्द हवा की उमीद ना कर तु महबबत कर मेरे बच्चे मगर उससे वफा की उमीद ना कर तो शुरूर करते हैं अपने रोने एक जानी पहचानी से महक आ रही थी मैंने मुड़कर देखा तो वो मेरी तरफ आ रही थी फिर एक प्यारी सी आवाज आई आयान, आप तो मेरी धड़कने ड़र के मारे काप रही थी मैं चुप था, वो मेरी आँखों में जाक रही थी, शायद अब मेरे दिल में खुद को दुबारा तलाश रही थी, उसने कुछ ना कहा, बस गले लगा कर चली गई, अरे पगली एक क्या कर दिया, अरे पगली एक क्या कर दिया, पत्थर दिल को अपना आशियाना बना कर चली चलो ठीक है जब break up हो गया मेरा हक नहीं उन पर तो हर शक सब उनका होना चाता है मैं तुमसे प्यार करता हूँ ये हर शक सब उनसे कहना चाता है कल हरे लिबास में नजर आई वो मुझे कल हरे लिबास में नजर आई वो मुझे बड़ी खुबसुरत दिखती हो ये आयान तुमसे कहना चाता है वैसे एक बात है जो कभी हमें चूने को तरस्ते थे आज हमारे चूने से ड़ते हैं मैंने पूछा आज कल क्या करते हूँ बोली आज भी तुमसे प्यार करते हैं अब हर हालात में मुस्कुराना सीख लिया मुहबब छोड़ो हमने अपने दोस्तों को भी देख लिया बुरा हूँ बुरा बन कर जीऊंगा मैं सुनाश राब बुरी चीज है एक बार पीऊंगा मैं सब महबबत कर रहे हैं मेरे दोस्त सम महबबत कर रहे हैं कुछा कटना जरूरी है और ये जो लड़किया सब अच्छी हैं बहुत इन में से कुछ का चटना जरूरी है अब जो तुम समझती हो मैं तुम्हारा पीछा करता हूँ उसकी ले ठीक है कोशिश की है तुम्हें पाने की कोशिश की है हर वक्त तुम्हारे साथ बिताने की कोशिश की है तुम्हें पाने की कोशिश की है हर वक्त तुम्हारे साथ बिताने की अब तुम पास हो फिर भी तुम्हें धूंटता हूँ कोशिश की है तुम्हें तुमसे चुराने की मैं हार गया हूँ अपनी तगदीर फिर भी आजमाओंगा मैं हार गया हूँ अपनी तगदीर फिर भी आजमाओंगा मेरे घर में एक तस्वीर है तुमारी कभी आओगी तु दिखाऊँगा चलो अपने देश के लिए भी कुछ हो जाए तारग मैता का उड़िटा चश्मा देखते हैं जब चलो फिर तो समझोगे काश सच मुझ का एक गोकुल धाम होता काश सच मुझ का एक गोकुल धाम होता जहां जूट को हराना सच के लिए आसान होता एक राम बन जाता तो एक अब्दुल कलाम होता एक राम बन जाता तो एक अब्दुल कलाम होता काश सारी बुराईयों से जुदा अपना ये हिंदुस्तान होता सबका भला सोचना काश सबका यही काम होता कोई धरम नहीं कोई पैचान ना होता काश सबका एक ही धरम वो हिंदुस्तान होता काश हम सब एक हो जाते काश हम सब एक हो जाते ऐसा ही अपना हिंदुस्तान होता काश सच मुझ का एक को कुल धाम होता जहां जूट को अरणा सच के लिए आसान होता है एक्तु है डायलोग इतने सारी लिख हुआ भी पीच में गुम जाती है ठीक है तो सबसे पहली शायरी है मेरे यहां लड़ाई हो जाती है तेरे लिए और एक्तु है कि गैरों का कहाiber करता हूं एक तू ही तो है जिससे मैं प्यार करता हूँ यार तू भी मेरी बातों का बुरा मानता है तुस्से मुझे वो मुहबबत मिली ही कहा मेरे दोस्त जो मैं गैरों में वफा बाटता मैं दुनिया बनाऊँ एक शायर के लिए ठीक है आप सब लोग शायर हैं तो शायर के लिए कुश हो जाए मैं दुनिया बनाऊँगा लेकिन सरहदें और धरम नहीं बनाऊँगा मैं दुनिया बनाऊँगा लेकिन सरहदें और धरम नहीं बनाऊँगा चाहे हिंदू हो या मुसलमान रहना है रहो मैं शायर हूँ प्यार बनाओंगा महब्बत बनाओंगा लेकिन नफरत नहीं बनाओंगा एक प्यार के लिए ए मेरे खुदा कोई महब्बन में जूठी गवाई ना दे तुझे नफरत करनी है तो कर मगर उससे बेवफाई ना दे मैं पूजता हूँ उसे आज भी अपने दिल की मिनारों में मैं पूजता हूँ उसे आज भी अपने दिल की मिनारों में मुझे मौत दे दे मगर उससे जुदा ही ना दे चलो ठीक है अंतिम मेरे महबूब मेरी इस बात पर ज़रा गौर कर मेरे महबूब मेरी इस बात पर जरा गौर कर मैं तेरी महफिल में तुझ से मिलने आया हूँ अपनी महफिल में थोड़ा शोर कर शुक्रिया बहुत बहुत जलाः बहुत बहुत बहुत